आंबुलेंस रे कफ सिरप चालाण विपुल परिमाण कफ सिरप जबत दुई गिरफ बलांगीर टाउन थाना सामना विशाल मेगा मार्ट सम्मुखें एक आंबुलेंस गाड़ी विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करिछि बलांगीर पुलिस घटना दुई जन गिरफ अभियुक्त माने बबलू ओरफ हरिहर मिश्र राकेश ओरफ मिलू प्रधान आंबुलेंस 1800 बोतल कफ सिरप 4 चकिया कार स्कूटी 2 मोबाइल फोन 13 एटीएम कार्ड जबत होइछि। सोमवार मध्याह्न स्थानीय ब्राह्मणपड़ा निकटू टिटलागढ़ रोड पटे बेआईन भाव कफ सिरप चालाण होता पुलिस खबर पाई योजनाबद्ध भाव आंबुलेंस को अटकाई करा जांच। विशाल मेगा टाउन आउटपोस्ट सामना रे तांको हमें धरलु से गोटे आम्बुलेंस गाड़ी हमें जबत कलु एंड गोटे हुंडाई वर्ना गाड़ी जबत कलु से दीटा गाड़ी भितर हमको टोटल 1800 बॉटल्स कोडेन सिरप मिलला ता पाखरे किसी लाइसेंस नहीं इट इज अनरेगुलेटेड रे एमती सेलिंग पाई नेके जाउतला सेतरे दी जन को हमें अरेस्ट कलु एंड इन्वेस्टिगेशन चली टोटल आम पाखरे 360 ग्राम्स कोडेन सब 1800 बॉटल्स मिसिकी 360 ग्राम्स कोडेन सीज है आम NDPS 21B रे केस करुँ गोटे पर्सन मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव अच्छी एंड से कन्फेस भी करुँची आगरू भी एमती मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव नाम हिसाब से एमती NDPS रे स्पेशली कोडेन रे बिजनेस इलीगल बिजनेस करुँच।